ये काल भैरव मंदिर उज्जैन के अंदर दर्शनों के लिए आए हम। ये देखिए इस तरह के धागे हुए यहाँ चारों बाउंड्री के ऊपर बंधे हुए थे और ये ऊपर छाया के लिए आसमान भी बंधा हुआ था। ऐसे कैसे भागते आए सबके ऊपर से, कोई जगह ही नहीं है। वो हमारे साथ हमारे इधर दिखाई दे रही है, बोल रही कहीं पे हम आगे बैठा हुआ था। नीला सा ड्राम दिखाई दे रहा है, पानी की बोतल बेच रहा है। साथ ही हम तक आपने सोच रही